नमस्कार दोस्तों, ये है होम्योपैथिक मेडिसिन एंटी स्नोरिंग ड्रॉप्स स्नोर फ्री। यदि आपके घर में किसी भी व्यक्ति को खराटे की शिकायत हो तो आप ये होम्योपैथिक ड्रॉप्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये ओरल ड्रॉप्स है, ये न्यू लाइफ कंपनी की है, 30 ml पैकिंग में उपलब्ध है किसी भी होम्योपैथिक स्टोर पे। इसका जो डोज रहेगा 15 से 20 बूंद 1/4 कप पानी में दिन में 3 बार खाने के आधा घंटा पहले। अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें। धन्यवाद।